तो गाइस देखो हमारा ये पूरा सेटअप है। हे गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि मैं इस वीडियो में बीच में बताना भूल गया कि मैं कोटेशन दिखाऊंगा, तो पहले देख लो। ये मैं सारा सेटअप खरीद के लाया हूँ और बीच में मैं जो है वीडियो में जो मैं 4 दुकानों पर गया था आई गेस, तो उनके कोटेशन में बीच में डाल दूंगा सबके पर्चे जो मुझे दिए थे, और आप वीडियो देख के एंजॉय करिए। और हाँ, इस वीडियो में मैं केवल दिखा रहा हूँ कि मैंने कंपोनेंट कहाँ से खरीदे हैं। इसके बाद जो नई वीडियो है उसमें मैं पीसी बिल्ड करके दिखाऊंगा जो अपलोड करूँगा अभी चैनल पे, तो स्टे ट्यून्ड। ओके, एंजॉय द वीडियो नाउ। जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो आज का व्लॉग उन सब के लिए स्पेशल है भाई जो पीसी कंटेंट में इंटरेस्ट रखते हैं। तो आज हम जा रहे हैं नेहरू प्लेस अपना एक स्ट्रीमिंग गेमिंग पीसी बनवाने। हमारे साथ है क्या आपको भी गेमिंग में इंटरेस्ट है तो अपने कमेंट बिल्कुल ना बताएं अपने। हमें नहीं जानना है, हमें इंटरेस्ट है, हम खेलते हैं, हमें नहीं जानना आपका मन है नहीं है। हमें पता हमारा भाई खेलता है। हाँ, हमारा खेलता है, हमें पता नहीं क्या खेलता है, लेकिन हम लाइक सब्सक्राइब करते हैं भाई। हमारा खेलता है, हमारा भाई नहीं खेलता, हमारा खेलता है। हमारा खेलता ये देखिए। तू कह रहा है ये भाई, आप बताइए किसने कहा ये? वर्ड था जंबल। आई एग्री, टोटली एग्री विद यू। अरे वो भी ले लेंगे। हाँ ठीक है, वो भी ले लेंगे। वो क्या पैसा 10,000 कम है, वो क्या ले लेंगे? कोई बात नहीं, तो सस्पेंस बताना आप कम क्या ले लेंगे। अपनी राय, अपने सारे आंसर्स अपने कमेंट में बताएं हम क्या लेने वाले हैं आज। एकदम से बैग नहीं होता भाई इसमें। हमें पागल। माय गॉड, आईफोन ने वैसा खेल खेला है। माय गॉड, दिस इज स्कैम 2020। देख रहे यूट्यूबर जी, क्या ही ब्लॉग बनाएंगे हम, हमारा बैग ही नहीं हो रहा है। दोस्तों, हम वीडियो कट करके फिर बैक की बनाएंगे, फिर एडिट करके उसमें जोड़ेंगे। आप बिल्कुल ना समझिए कि सब बैक कैमरा है इसके अंदर, हम तुरंत खोल सकते हैं। ये देखिए, एक शेयर मिला है, एक शेर मिला। मजा आ रहा है, मजा। और बताइए जी, क्या हाल चाल है आप सबके? सब बढ़िया? बढ़िया जी। हमारे रोहित भाई किस दोस्त ने लिए, क्या लिए? अबे मैं सब्सक्राइबर से बात कर रहा हूँ। अच्छा, सारा मजाक खराब कर दिया दोस्तों। भाई इसको कट कर देना। सब्सक्राइब नहीं कर रहे यार, लाइक भी कर रहे हो, वीडियो भी देख रहे हो, लेकिन आप सब्सक्राइब नहीं करवा रहे यार, शेयर भी नहीं कर रहे, गलत बात है ये। चलिए अब हम आपको सीधा नेहरू प्लेस पहुंच के दिखाते हैं। वहाँ पे अलग अलग शॉप्स दिखाएंगे और अलग अलग रेट बताएंगे क्या क्या रेट चल रहे हैं भाई कंपोनेंट्स के। मैं खुद अपना गेमिंग स्ट्रीमिंग पीसी बनवाने वाला हूँ, उसमें वीडियो एडिटिंग भी हो जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब सीधा नेहरू प्लेस चल के मिलते हैं। ओके। बहती हवा सा था वो, उड़ती पतंग सा था वो, जहाँ गया उसे ढूंढो, हमको तो नेहरू प्लेस बुलाता। ऊपर जाना पड़ेगा, सारी रिजर्व है। ऊपर कहाँ से जाए? ऊपर कहाँ से जाए? ऊपर कहाँ से जाए? दोस्तों, हम गाड़ी से निकलने वाले हैं, आप देख सकते हैं गाड़ी का गेट अभी खुलने वाला है, खोलिए। ला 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 ला, हम आ चुके हैं मल्टी लेवल पार्किंग नेहरू प्लेस। गॉड, तो हम आ चुके हैं मल्टी लेवल पार्किंग में। अब यहाँ से हम नेहरू प्लेस जाएंगे अपना। ये हमारा कैमरा मैन है, अब ये नायू रकम से भरा हुआ बैग है। ये देखिए, बैग दिखा, बैग दिखा, बैग दिखा, रकम रकम। इसमें पूरा पैसा है, इसमें पूरा 2 लाख रुपया है। दोस्तों, ये दिल्ली का नेहरू प्लेस, यहाँ पे लैपटॉप से लेकर हर चीज मिल जाएगी। लैपटॉप का आप कुछ भी काम करवाना हो, भाई हाय बोल दीजिए। या शाबाश शाबाश, एक शेर मिला है जिसने हाय बोला है हमें। रिकवर की जाती है हार्ट। या शाबाश, एक शेर मिला है। I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.
हाँ तो भाई हम नेहरू प्लेस आ चुके हैं और हमने यहाँ कम से कम 4-5 शॉप टेस्ट करी है और जो हमें सबसे बेस्ट प्राइस मिला वो मिला कॉस्ट टू कॉस्ट स्मार्ट टेक कंप्यूटर में। ये हमारे साथ मोहन भाई है, मोहन भाई हाय करो। तो हमने यहाँ से पीसी बिल्ड करवाया, अपना ओवरऑल बजट हमारा 70,000 में पूरा बिल्ड हो चुका है। और पहले मैं कॉम्पोनेंट दिखाता हूँ। ये हमने 8 GB की 2 स्टिक लिए हैं, 3200 मेगाहर्ट्ज़ HPG की है और इसके साथ किंगस्टन की 240 GB की SSD है। हमने मदरबोर्ड लिया B450 टॉमहॉक मैक्स, अपने सेगमेंट में बेस्ट मदरबोर्ड है। इसके साथ 1 TB की हार्ड ड्राइव है और हमारा प्रोसेसर है Ryzen 7 2700X, वो अभी आ रहा भैया ने मंगवाया। और कैबिनेट है हमारा आइस 511 और ये 550 वाट की 80+ ब्रॉन्ज एंटेक की पावर सप्लाई है। इसके साथ अपना एक LG का 24 इंच का मॉनिटर है, तो आप दुकान देख सकते हो। जो भी आपको कंपोनेंट चाहिए आप एक बार चेक करो। एक 24 इंच निकाल दिए भाई, बंटी 24 इंच। तो जो भी नेहरू प्लेस आ रहा है एक बार इस शॉप पे ज़रूर विजिट करना। और आँख बंद करके बोल रहा हूँ मैं कि इस प्राइस पे आपको कहीं भी नहीं मिलेगा पूरे नेहरू प्लेस में जो यहाँ कॉस्ट मिलती है कंपोनेंट्स की। तो एक बार आके चेक जरूर करना। अगर मेरे वीडियो के थ्रू आओ तो एक बार भैया को बता देना। भैया कार्ड है, देख लो एक बार। ले चुके हैं में आएगा। अपना नाम बता दो भैया। आप नाम गोपाल सिंह। गोपाल भैया को भी आके बोल देना एक बार, आई एम डेटा चैनल से आए हैं। ये देख लो कार्ड। वैसे नाम की जरूरत नहीं पड़ेगी, जो कॉस्ट यहाँ मिलती है कहीं भी नहीं मिलेगी पूरे नेहरू प्लेस में। एक बार आप देख लो कंपोनेंट्स जो जो आपको देखने हो। कोई निकाल मॉनिटर भी है यहाँ पे, आपको कैबिनेट वगैरह सब मिल जाएंगे। ये मॉनिटर है हमारा 24 इंच का LG का लिया, IPS पैनल लिया है क्योंकि मुझे वीडियो एडिटिंग वगैरह भी करनी है। इसके साथ देख सकते हो आप 70,000 में अपना पूरा बिल्ड हो चुका है। माउस और कीबोर्ड मेरे पास हैं, गेमिंग हेडफोन भी हैं पहले से ही। बस मॉनिटर और अपना गाड़ी में रखेंगे और अपना मॉनिटर लिया और अपना पूरा कैबिनेट CPU वगैरह बनवाया। तो टोटल बिल मेरा 70,000 के आसपास बैठा है। तो भाई देखो हमारे पूरा सेटअप है, 24 इंच का मॉनिटर, ये हार्ड ड्राइव, रैम, मदरबोर्ड, ग्राफिक कार्ड, प्रोसेसर और साथ ही साथ SSD और ये हमारा है पावर सप्लाई। पूरा ओवरऑल 70 का बैठा है। बहुत ही बढ़िया सेटअप है। ये आपको अनबॉक्सिंग और बाकी वीडियोस जो रिव्यू की चाहिए वो और मिलती रहेंगी चैनल पर। तो सब्सक्राइब जरूर कर देना चैनल को, इसने नहीं किया। बहुत हरामी हो रहे हो, करते नहीं हो, कर दो। चलो आप घर पर मिलते हैं। थैंक यू। ठीक है मोहन भैया, ठीक है, बाय बाय। सूर्य बिछड़ता है, शकल दिखाइए क्या। वाह, एक शेर मिला है। एक शेर मिला है, बहुत मजा। देखिए एक शेर मिला है बॉडी बनाते हुए। ये शोल्डर, ट्राइसेप्स, ट्राइसेप्स। ये देखिए कंपाउंड एक्सरसाइज, वेट ट्रेनिंग। Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. So guys, आज का हमारा पूरा सेटअप हमने तो गाइस आज सामान ले लिया है। पीछे सामान दिखाओ भाई। सामान देखो भाई, मेन सामान ये रखा। इसको मत देखो, ये पहुंच है। बाकी उसमें रखा बैग में। देख तो लिया है, कितनी बार देखोगे। चलो अब सीधा वो देखना। अब इसके फाइनलाइज करेंगे, असेंबल करेंगे हम इसे। तो हम आपके लिए एक नई वीडियो लेके आएंगे इसके साथ साथ। गाइस ये व्लॉग यहीं करते हैं अब एंड। अभी घर जाके इसकी असेंबलिंग की एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। तो अगर आपको असेंबली में इंटरेस्ट है, पीसी कंटेंट में इंटरेस्ट है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अगली वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा मुझे कितने का पड़ा, क्या इसका हिसाब रहा, फुल पीसी बिल्ड मुझे कितने का पड़ा, और मैं प्लस इसका बिल्ड करके भी दिखाऊंगा। तो आप सबके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा ये कि आप जो भी अगर नेहरू प्लेस आएंगे तो आपको पहले से ही एक प्राइस बताऊंगे। तो ठीक है, मिलते हैं अगले व्लॉग में। बाय बाय।